भैया एक क्लच में देख रहे हो ना स्प्रिंग टूट के और ये बाहर फंस गई है, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए और पूरा ये खराब कर दिया। 1 महीना पहले गाड़ी का काम हुआ था क्लच प्लेट का, कस्टमर ये खड़े हैं, लेकिन ये मिस्टेक कैसे हुई थी? नया क्लच प्लेट डाला और मिस्टेक हो गई। क्लच प्लेट डालते समय ऐसे बजा के देखना होता है। अब देखो ये नहीं बज रहा है क्योंकि 3 बिल्कुल फिक्स है, 1 2 3 फिक्स है, इसलिए नहीं बज रहा है। और एक ये लूज था इसलिए बज रहा होगा, लेकिन उसने चेक नहीं किया जिसने भी डाले। यदि ऐसे बजा के चेक कर लेता ना तो तुरंत ये फॉल्ट मिल जाता। ये नहीं डालते, शायद इसको रिजेक्ट कर देते, लेकिन बजा के नहीं चेक किया, लूज था, फिट कर दिए, वो पूरा स्प्रिंग निकल के टूट के। ये देखो कहाँ फंसा पड़ा है, दिखाओ जरा। देख रहे हो ना ये टूटा पड़ा है कैसे, ये देखो